अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। आज नॉनवेज नहीं बनेगा। बहुत मन हो रहा था काफ़ी टाइम से कुछ मज़े का खट्टा खट्टा सा रसम जैसा या दाल खट्टी बनाऊं, उसके साथ आलू की तरकारी। तो आज बस फाइनली मैंने इसे बना लिया है। रसम मेरे घर में बहुत शौक से मेरे बच्चे लोग खाते हैं, इसीलिए आज मैं आपसे रसम की रेसिपी शेयर करूंगी और इसके साथ तीखी सी चटपटी आलू की तरकारी रहे तो क्या ही बात होगी। तो चलिए सबसे पहले रसम की रेसिपी शेयर करूंगी। बहुत आसान तरीके से इजी स्टेप से बताऊंगी मैं, और ये काफ़ी झटपट बन जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने 6 टमाटर ली हूँ, लार्ज साइज़ के, अच्छे बड़े साइज़ के टमाटर है। टमाटर काफ़ी लाल होने चाहिए, कच्चे टमाटर नहीं लेना। रसम बहुत टेस्टी बनता है अगर इस तरीके से लाल लाल टमाटर आप लोगे तो मैंने यहाँ पे देख सकते हो छुरी की मदद से ना स्लिट कर लिया है। बेसिकली हमें इसका स्किन पील करना है, क्योंकि रसम में स्किन का कोई काम नहीं है, छिलटा हमें रिमूव करना है। और एक बॉईल करेंगे ना आप तो काफ़ी आसानी से इसका स्किन पील हो जाएगा। हाई फ्लेम पे मैंने रखी थी। जैसे ही पहला जोश आने लगा ना, उसके बाद मैंने मीडियम फ्लेम कर दी थी, और दोनों साइड से ना टमाटर को सिर्फ पलटा लेना, ताकि आसानी से ये इस तरीके से ना इसका छिलटा उतर जाए और थोड़ा सा नरम हो जाएगा ना। इसके बाद हमें इसे ग्राइंड करना है अच्छी तरीके से। बस इसीलिए इसका स्किन रिमूव कर रही हूँ, क्योंकि मुँह में फिर इसका पील अच्छा भी नहीं लगता। और ये खाली आप रफली चॉप भी करोगे तो भी मज़े का लगेगा, लेकिन काफ़ी दरदरा बनता है उससे। मैं आज इसे पूरा ब्लेंड करके बनाऊंगी और आपको बताऊंगी किस तरीके से इसका स्टेप्स फॉलो करना है। सेम रेसिपी ट्राई करना, तो बहुत मज़े का बनेगा, बिल्कुल ऑथेंटिक टेस्ट का फ्लेवर वाला बनेगा रसम, और आपकी फैमिली को बहुत मज़े की लगेगी। दाल की कोई ज़रूरत ही नहीं है अगर आपने रसम चावल बना लिया तो। रसम राइस काफ़ी लोग पसंद करते हैं और हमारा भी ये फेवरेट है, क्योंकि मेरी एक फ्रेंड होती थी आंध्र प्रदेश की, मैंने उससे ही ये रेसिपी पता की थी। जब वो बनाती थी तो मुझे बहुत मज़े का लगता था, इसीलिए मेरे हस्बैंड और मैं काफ़ी टाइम ये बार बार बनाते हैं, इसीलिए बच्चों को भी अब अच्छे लगना लगा माशाल्लाह। तो बस यहाँ पे देख सकते हो मैंने टमाटर को ना पटेटो मैशर की हेल्प से थोड़ा सा मैं पहले दबा दूंगी। इससे क्या होएगा, ब्लेंड करने में आसानी होगी। आप जूसर मिक्सर भी ले सकते हो, जो बड़ा वाला ब्लेंडर जार होता है ना, उसमें भी पूरा डाल के आप ग्राइंड कर दोगे ना, तो सेम ही तरीके से हो जाएगा। मैं इसे हैंड ब्लेंडर से आराम से इसे ब्लेंड कर लूँगी। पहले तो मैंने इसे मैश कर लिया है ताकि इसके जो गूदे हैं ना अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो जाए। अब मैंने यहाँ पे कढ़ाई रख दी हूँ, जब तक कि वो ठंडा भी हो जाएगा थोड़ा, और यहाँ पे इसका तड़का मज़े का एकदम तैयार करेंगे। तो सिर्फ 2 टेबलस्पून देखोगे मैंने तेल लिया है। यहाँ पे मैं मस्टर्ड सीड्स डाल रही हूँ, यानी कि राई हाफ़ टी स्पून मैंने ज़ीरा डाली, और हींग ज़रूर डालिएगा हाफ़ टी स्पून जितना, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। सूखी लाल मिर्च मैंने दोनों टाइप की ले ली हूँ, इससे तीखी भी बनेगी और अच्छा सा इसका फ्लेवर भी आएगा। और खड़े खड़े लहसुन मैंने यहाँ पे डाल दिए हैं। लहसुन मैंने 8 से 10 जवे लिए हैं बारीक वाले, जो कि बहुत फ्लेवरफुल होता है। छोटे वाले जो इंडिया के लहसुन होते हैं ना, प्रॉपर वो वाले। तड़का हमारा ज़बरदस्त सा यहाँ तैयार हो रहा है। मैंने यहाँ पे देख सकते हो इसे बस ब्लेंड कर रही हूँ मैं इस तरीके से, ताकि हमारा टमाटर अच्छी तरीके से ब्लेंड हो जाए। पूरा प्योरी करना है बेसिकली हमें। तो बस मैंने इसे चला लिया है। 2 से 3 सेकंड में ये पूरी अच्छी तरीके से इसकी प्यूरी रेडी हो जाएगी। जब हमारा तड़का अच्छा लाल हो जाएगा ना, तो आप टमाटर को बस इस बघार में आपको डाल देना है और इसे हाई फ्लेम पे पकाना है। यहाँ पे गाइस मैं रसम पाउडर का यूज़ करूँगी, क्योंकि मैंने काफ़ी पहले ला के रखी थी और आधे से ज़्यादा पैकेट बचा है, क्योंकि रमज़ान आ गया था और रमज़ान में रसम का सच कुछ भी ज़रूरत नहीं पड़ी कि हम खाने में रसम का इंटेक कर सके, क्योंकि इफ्तार में डायरेक्टली हम लोग खाना वगैरह खा लेते थे, पुलाव। तो इसीलिए रसम का कॉम्बिनेशन कुछ खास जमता नहीं, ये प्लेन राइस के साथ ही बहुत मज़े का लगता है। तो इसीलिए बस ये पैकेट भी यूज़ करना था। मैंने सिर्फ 1 टेबलस्पून रसम पाउडर का यहाँ पे यूज़ किया है, क्योंकि उसमें थोड़ा नमक भी होता है, इसीलिए यहाँ पे 1 टीस्पून मैंने नमक भी डाल दी हूँ। अब इसको खट्टा बनाने ज़बरदस्त थोड़ा सा इमली का गूदा यूज़ करना है, 1 टेबलस्पून के जितना मैंने यहाँ पे टैमरिंड पेस्ट का इस्तेमाल किया है। सेम ही चीज़ें आप फ्रेश भी यूज़ कर सकते हो। अब इसे मीडियम फ्लेम पे स्लोली पकने के लिए छोड़ देना है आपको 10 से 12 मिनट, क्योंकि ये अपने आप पक के इतना टेस्टी इसका जो रिचनेस आ जाती है ना, कि मैं आपको क्या बताऊँ। और टमाटर अच्छा गाढ़ा भी हो जाएगा इसका। देखिए सकते हो इस तरीके से प्योरी फॉर्म जो थी, कितना अच्छा थिक कंसिस्टेंसी हो गया है, एकदम प्रॉपर रसम का फॉर्म आ गया है। 10 मिनट में ही तैयार है हमारे पास ये रसम की डिश। अब हम फटाफट से जाते हैं दूसरी रेसिपी की तरफ, इसे रख देते हैं साइड में। मैंने आलू का इस्तेमाल किया, तो यहाँ पे मैं 4 आलू का इस्तेमाल कर रही हूँ, जो कि आलू हैं मीडियम साइज़ के। आपको जितनी तरकारी बनाना है आप उस हिसाब से पटेटोज़ ले सकते हो। प्याज 1 डालेंगे 4 आलू में, और 1 टमाटर डालेंगे थोड़ा सा लार्ज साइज़ का। टमाटर थोड़े से पके हुए होने चाहिए, थोड़े जूसी रहते ना, तो बहुत अच्छी तरकारी हमारी तैयार होगी, क्योंकि हम इसे बिना पानी में बनाएंगे।
इस आलू की तरकारी में बिल्कुल भी पानी का इंटेक नहीं होगा, ज़रा भी पानी नहीं डालना है। इसे ऑयल में ही हम पकाएंगे और मसालों में ही बनाएंगे। अच्छी सूखी तरकारी बनेगी, लेकिन टमाटर के वजह से ये बहुत अच्छी जूसी जूसी लगेगी आपको। टमाटर के वजह से ही ये लगेगा, तो टमाटर अच्छा लाल लीजिएगा, यानी पका हुआ टमाटर होना चाहिए। तो यहाँ पे आलूओं को पील करके वॉश करके अच्छी तरीके से ना मैं क्यूब्स की शक्ल में कट कर लूँगी। ज़्यादा बड़े बड़े रखना है थोड़े, मतलब इतना ज़्यादा बारीक कर दोगे ना तो मज़ा नहीं आएगा, क्योंकि आलू थोड़े खड़े खड़े ना खाने में अच्छे लगते हैं। तो एकदम प्रॉपर मैं आपको तरीका बता रही हूँ, देख सकते हैं इस तरीके से फ्रेंच फ्राइज़ की शक्ल में कट करके आपको ऐसे थोड़े मोटे मोटे रखना है, एकदम बारीक नहीं करना। काफ़ी लोग एकदम बारीक बारीक कर देते हैं, बिल्कुल मज़ा नहीं आती। हमें आलू इस तरीके से स्क्वायर खड़े खड़े रखना है, ताकि तरकारी में भी आप देखोगे बिल्कुल आलू टूटेगे फूटेगे नहीं, अगर आप अच्छे प्रॉपर तरीके से स्टेप्स फॉलो करोगे तो यहाँ पे सारे आलूओं को कट कर रही हूँ। कट करके ना पानी में डालने से क्या होता है, आलू हमारे काले नहीं होते, क्योंकि इसमें काफ़ी स्टार्च होता है ना, तो ये ब्लैक होने लग जाता है। इसीलिए पानी में ही कट करना है आपको। जब तक इसका मसाला तैयार करते हैं, आलू को पानी में डिप रखते हैं। यहाँ पे मैं रख दूँगी कढ़ाई, और तेल को पहले फटाफट से गर्म कर देंगे, क्योंकि राई का तेल होता है, इसे थोड़ा गर्म करने थोड़ा टाइम लगता है, इसीलिए थोड़ा सा तेल को पहले पकने देना होता है, ताकि राई का सारा कच्चापन ख़त्म हो जाए। और कोशिश कीजिएगा मोस्टली चीज़ें राई के तेल में बनाओगे ना, तो बहुत अच्छा फ्लेवरफुल सब्ज़ी तैयार होगी आपकी। अब बघार में मैंने देखिए 1 चम्मच 1 टीस्पून जितना मैंने राई ली हूँ, 1 चम्मच सेम 1 टीस्पून जितना मैंने यहाँ पे ज़ीरे का इस्तेमाल किया है। यहाँ पे आप हींग का भी इस्तेमाल कर सकते हो, मैंने स्किप कर दिया है क्योंकि मैं भूल गई थी। अब मैं यहाँ पे प्याज डाल रही हूँ। एक प्याज छोटी साइज़ की है, ज़्यादा बड़ी नहीं है, मीडियम टू स्मॉल साइज़ है। बस इसका ये तड़का तैयार कर लेके जब ये प्याज अच्छा सा कलर छोड़ने लगेगी ना, थोड़ा सा गोल्डनिश हो जाएगी, तब आपको आलू डाल देना है। और आलू डालते ही हल्दी नमक का इस्तेमाल करेंगे हम। तो यहाँ पे मैंने देखिए 2 टीस्पून हल्दी डाला है, क्योंकि बहुत अच्छा कलर आएगा इससे। गरम मसाला 1 टीस्पून ली हूँ मैंने, धनिया पाउडर 1 टीस्पून, चिली फ्लेक्स है ना 2 चम्मच ली हूँ, क्योंकि ये स्पाइस थोड़ा सा बढ़ा देगा। हमें थोड़ा तीखा और चटपटा बनाना है, इसलिए चिली फ्लेक्स का इस्तेमाल ज़्यादा करना, अगर आपको भी तीखा पसंद है तो मुझे इसको तीखा बनाना था, क्योंकि रसम मैंने ज़्यादा स्पाइसी नहीं बनाया है। अब नमक का मैंने 2 चम्मच का इस्तेमाल किया है, सॉल्ट 2 टीस्पून डाला है, और इसे ऑयल में ही अच्छी तरीके से फ्राई किया है हाई हीट पे। थोड़ी देर फ्राई करने के बाद मैंने मीडियम टू स्लो कर दिया था फ्लेम। 10 मिनट के बाद इसे मैं खोल रही हूँ, और यहाँ पर एक मीडियम टू लार्ज साइज़ का देखिए मैंने टमाटर डाल दिया है। अब इसे इतना पकाना है कि पूरा टमाटर सॉफ्ट हो जाए। ये मेरा सीक्रेट है, मेरे को बहुत मज़े की लगती है। पता नहीं आप लोगों को पसंद है या नहीं, पसंद है तो डालिए, नहीं है तो सीधे सीधे स्किप कर दीजिए। तो ये है मैजिक मसाला, जो कि मैजिक ला देता है आपकी सब्ज़ी में। बहुत मज़े का फ्लेवर आता है, सब्जियों में 4 चांद लग जाते हैं, टेस्ट एकदम ज़्यादा बढ़ जाता है। मैं प्रेफर करती हूँ, जब भी मैं इंडिया से आती हूँ कुछ पैक्स मैं मेरे साथ ले आती हूँ, इससे बच्चे भी शौक से खा लेते हैं। देखिए 10 मिनट के लिए मैंने सिर्फ स्लो फ्लेम पे पीछे रख दिया था मसाला डाल के, और ये आलू बिना पानी के देखिए कितने अच्छे से गल गए हैं। मैं स्पैचुला मार के थोड़ा बताऊंगी, यहाँ पे देख सकते हो एकदम खड़े खड़े आलू है और एकदम अच्छे से सॉफ्ट हो गए। रसम चावल और आलू इतने मज़े के लग रहे थे माशाल्लाह से। और ये पूरी सब्ज़ी सिर्फ तेल में ही तैयार करना है, पानी का छींटा भी मारने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपने पके हुए टमाटर लिया। इसलिए वीडियो के शुरू से ही मैं बोल रही हूँ, स्टार्ट से पके हुए टमाटर लेना लाल लाल, ताकि मज़े की टेस्टी सब्ज़ी तैयार हो जाए। तो हमारी तीखी चटपटी से यहाँ पे सब्ज़ी तैयार है। अब चावल मैं बनाने के लिए सिर्फ तेल में थोड़ा ज़ीरा डाली हूँ, बस सिंपल से ज़ीरा राइस है, नमक के साथ मैंने इसे बॉईल कर लिया है। एकदम हाई फ्लेम पे पकाती हूँ मैं। हाई फ्लेम पे पूरा जब पानी जल जाता है ना, देखिए सिर्फ पानी डूब जाए बस इतना चावल में मैं पानी ऐड करती हूँ। और जब ये हाई फ्लेम पे एकदम कुक हो जाएगा ना, हल्का सा देखिए 10% खाली इसमें गुंजाइश है कि दम देना है हमको, क्योंकि पानी ऑलमोस्ट सूख गया है, ड्राई हो चुका है। यहाँ पे हम 10 मिनट के लिए बस इसे दम देंगे। और माशाल्लाह से बच्चे भी आ गए थे स्कूल से, हस्बैंड भी आ गए थे, तो मैंने सोची साथ में ही हम लोग खाना खा लेते। 3 साढ़े 3 हो गया था, तो बस माशाल्लाह से बड़े सी सेनी में मैंने निकाल लिया है खाना। एक बड़े से उसमें थाला बोले सेनी बोले, जो भी आप लोग को बेटर लगता है। और यहाँ पे सब्ज़ी भी गरम गरम, सब कुछ एकदम टाइम पे बन गया था। वैसे ही बच्चों की एंट्री हुई थी, बच्चे नहा रहे थे, जब तक मैंने फटाफट से प्लेटर भी यहाँ पे तैयार कर लिया, क्योंकि एकदम गरम खाते भी नहीं है ना बच्चे, तो ठंडा हो जाएगा। जब तक मैंने आपसे यहाँ पे बता भी दिया है कि किस तरीके से मैंने प्लेटर बनाया, जब हम पाँचों साथ में बैठ के माशाल्लाह से खाना एंजॉय करते हैं। तो देख सकते हो रसम का भी कितना अच्छा परफेक्ट कलर आया है। बिल्कुल कश्मीरी मिर्च और कलर डालने की कोई ज़रूरत नहीं, अगर आपके टमाटर अच्छे हैं तो।
ज़रूर आप ये रेसिपी को ट्राई करना। नए हो मेरे अगर चैनल पे तो सब्सक्राइब कीजिए प्लीज़, मुझे मोटिवेट कीजिए, मुझे आपके मोटिवेशन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। और ज़रूर बताना आप मेरी रेसिपी कौन सी कंट्री या कौन सी सिटी से देख रहे हो, तो मुझे भी काफ़ी मज़ा आता है पता चलने के बाद। चलिए मिलती हूँ अगली वीडियो में, अपना ख़्याल रखिए, अल्लाह हाफ़िज़।